संदीप ये चौथी बार बच्चा देगी। ठीक है, बहुत बढ़िया। ठीक है जी। 5.5 महीने की गाभिन है। 5.5 महीने की गाभिन है। हाँ जी, बहुत बढ़िया। दूध भी दे रही है 6-7 किलो। अच्छा, मैं दूध की गारंटी नहीं लूंगा। ठीक है। हाँ तो भाई, क्या कुछ दूध पीक पे रहा? भाई धनी ने बताया है, देखो रिश्तेदारी में इस भैंस सारी, मैं गारंटी नहीं लेता, 21-22 किलो दूध दे रखा है इसको, डेयरी में से आई है ये। अच्छा। हाँ इसी की ठीक है। कटी है यार, इसी भैंस की बेटी है? हाँ जी, ये एक बार 7 महीने खाली लिख आई थी। ठीक है। ठीक है। हाँ। 14 महीने कटिया हो गई। 14 महीने की कटड़ी हाँ है। 14 की और 15 की, देखो संदीप अपने घर की तो है नहीं भाई। ठीक है, तो खीरी हाँ है फिलहाल? हाँ बिल्कुल खीरी है, खीरी कटड़ी 14 महीने की जो उम्र है वो